हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और हर व्लॉग बस टाइम पास व्लॉग ही होने वाला है। और कोई ऐसा व्लॉग होएगा नहीं। बस ऐसे ही टाइम पास करते रहो व्लॉग में, वही है। हेलो गाइस, ये मेरी बहन थी, अभी सो रही है। शिव एन को भी सब्सक्राइब कर देना, इसमें भी वीडियोस आते हैं। मतलब वीडियोस डालती नहीं अभी, बस ऐसे ही व्लॉग करती है और रखती है। अभी अपलोड नहीं करती है यूट्यूब में, ये पता नहीं अपलोड नहीं करना करते रहती है। और क्या करे, जस्ट टाइम पास। एक मिनट, जस्ट टाइम पास ही होने वाला है बस। वीडियो का टाइटल में हंस रहे हैं लोग बाहर में। वीडियो के टाइटल में मैं रख दूंगा, टाइटल आ गया ना वीडियो का, जस्ट टाइम पासिंग। इसमें टाइम पासिंग भी आता है, टाइम पास होता है, पता नहीं। हेलो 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 हेलो, मोबाइल के अंदर है मोबाइल, पता नहीं क्या कर रहा हूँ मैं। ये किसका कोम्ब? ये मेरी बहन का कोम्ब है, छोटे बच्चे वाली यूज़ कर। यही छोटी बच्ची क्या है, नहीं है, 1 ही साल छोटी है। क्या करें, बस इतना ही था वीडियो। ये लोग बैकग्राउंड में यही कर, वही होता है। बात करना है, आपको नहीं सुनाई दे रहा तो पता नहीं, पर मुझे तो सुनाई दे रहा है। तो चलो, इतना ही था अपना वीडियो, टाइम पास छोटा सा वीडियो होता है हमारा। मेरा ऐसा लग रहा है कि मैं नहाए बिना आया हूँ। गाइस, मैं जो आपको गेम बता रहा था एसफॉल्ट, मेरे लैपटॉप को चार्जिंग में रखा है। मेरे लैपटॉप में चार्ज नहीं था। हाँ, जब लैपटॉप में चार्ज हो जाएगा तब मैं गेम बताऊँगा। तब तक के लिए बाय बाय, लाइक शेयर सब्सक्राइब।